पलायन की जिंदगी परजीवी पौधे की तरह है जो दूसरे के जड़ों पर निर्भर होती है, चाहे वह कितना भी हरा भरा और फला फूला क्यों न हो, परंतु जिस टहनी पर वो है उसकी हलचल उसकी जिंदगी में भूचाल ला देती है। से पलायन अर्थात जिन सीढ़ियों से ऊपर चढ़े उनका उजड़ना, कारण बढ़ता परिवार, उपज में गिरावट, भूस्खलन, नदियों का सूखना, शिक्षा, स्वास्थ्य सुविधाओं एवं रोजगार का अभाव, स्थानीय उत्पाद के लिए बाजार का अभाव, स्थानीय संसाधनों के सही नियोजन और मांग के अनुसार नीतियों का अभाव, स्थानीय कौशल की उपेक्षा, जंगलों की आग एवं जंगली जानवरों का आतंक तथा कथित विकास की पहाड़ विरोधी योजना।